guys, what's up? So today I've got a mandap for Ganpati ji. So let's see how to assemble this. This is bought from Amazon. You must have seen these guys online for sure. So let's see how easy this is and how it really looks. It's made of paper, of course. Let's unbox this and see how this looks. So guys, be careful when you're cutting this. It's no protection at all. So you could basically cut the product. So probably just be careful of this. So this package actually comes from Pune. So have a look at this. This is how it's come. The packaging looks okay, but they should have kept some layer on top in case somebody's slicing over it. So just to be safe. So there are instructions online, but I see an instruction paper in this too. So actually, let's get it out to actually see how this product is. So guys, this is how it looks and what's behind this. Here we go. And the second paper is this. That's the back of it. So they have quite a few templates basically, so you can choose as per your requirement. So it says 1 to 2 hours making time. Let's see actually how long it takes. In my watch it's 12:53 to be precise. There are quite many parts. So everything is labeled. Quality of the print, it looks really nice. Definitely nice. Okay, so this is the back bags. So we'll just see that a bit later. And this is the base. So your blueprint, it's tough. Your blueprint should be like this. This is a blueprint, guys. I see a bit of a tear and all over here. It's torn. Will I return it? I don't know. I don't think so. We'll use it. Anyway, it's fine. So let's start building on this, guys. First thing, let's rotate to the other side since it's got creased. Pretty simple to flatten it. Just check out these guys' link here, the video, and probably you can go with the flow. How easy, again, I'm not sure. We have to see that, but let's try. So guys, before I start building this Lego of parts, let's say one thing is Ganpati Bappa Moria, and let's start our day with this. But before that, guys, please subscribe. Working very hard for the channel. So if you subscribe, you give a comment, you like, we get motivated, guys. Feels good, really good. So let's do the first thing is subscribe and let's get to the build. So guys, there's no basic instructions for this. It's all going to be online. So you basically go on YouTube and there you start from. You need part number 4 and 5. 4 is the left pillar. 5 is the right pillar. Basically wants you to make a box exactly like this. Okay, after doing a little bit of a dab here to secure it, you have to put another one which is going to be over it full. So this is going to be repeated on the second one also. Yeah guys, this is how it looks. Okay, it's standing. Again, once done, just make it back to a box type of thing and we're ready. So two parts knocked out of the park. Let's see the next procedure. So it says pillar support. So we have some pillar supports. So we have 4, 2 for each. That's if you require. We'll push it in. Let me see how that looks. Basically folding all parts everywhere. A lot of tape work, guys. And repeating things is going to be the aspect of this. So just for information, I'm not using regular cello tape. I'm using Scotch magic tape. Maybe I could try to remove that without leaving any tear parts, so I could reuse this for the next coming years. Two supports are ready. So you got to put it in.
needs a lot of adjustment, guys. It's definitely, you can see the difference. This is with the support, this is without the support. So now it doesn't bend, but it falls back down. But definitely supported it well. I think this adjusted fine, and I think it should be ready to go. So this is done. So basically you're supposed to tack these guys in, but I'm not doing it. So now it's part number 8. So you guys have to remove this from this. Be careful, guys, before removing this, so you don't damage it. Boss, yeah, actually, you should do this with your friends and family. Maza aayega yaar. I mean, it's going to change, you know. Aap khelte ho, friends ke saath milte ho. Aisa kuch le lo aur boss, time spend karo yaar family ke saath. It'll be fun. It'll be definitely fun. So this is what you get. अब इसको आपको उल्टा करना है, डबल फोल्ड बीच में स्टार्ट करते हैं। उसने यहाँ पे बेंड किया है, सेकेंड बेंड, सो बेंड इट लाइक दिस। यू हैव टू डू दिस फॉर ऑल फोर कॉर्नर्स गाइस। सो उसके बाद यू विल गेट दैट मंदिर का लुक। आफ्टर दैट इट्स गोना बी दिस, और यहाँ पे आप टैग करोगे एंड इट्स डन। आपको यहाँ पे भी टैप करना पड़ेगा उसको बेंड करके। इट्स गोना बी समथिंग लाइक दिस। काफ़ी सिंपल है, बॉस पेशेंस तो खा जाएगा। इसके लिए डू विथ फ्रेंड्स एंड फैमिली। मुझे ये सब करना एक्चुअली पसंद है, आई लव दिस। पर चिपकाने में गलती है, होती है, ओके, वाई नॉट। अगर मिस्टेक नहीं करेंगे तो सीखेंगे नहीं बॉस। लाइफ में मिस्टेक करना ज़रूरी है, सीखने के लिए मिस्टेक गाइस। तो उसका गलत मतलब मत उठाना। ओके, बहुत छोटे छोटे पार्ट्स को आपको चिपकाना है, बट आई थिंक द एंड रिजल्ट्स गोना बी ब्रिलियंट। यहाँ पे एक बड़ा सा कैब है, इसको आपको फोल्ड करना पड़ेगा, बिकॉज ये आपको स्टिक इट योर स्टिक इट आउट साइड इज गोना लुक वियर्ड। इसको एक मिनट टैब मार देते हैं। सो अब यहाँ से मारना पड़ेगा एक, नहीं तो इट्स अ बिट लूज। ओके, अगर आप ऊपर चिपकाते हो सो आई थिंक इट कम्स इनटू लाइन, सो या दैट्स फाइन। दिस इज हाउ इट लुक्स, एकदम फर्स्ट क्लास। वी हैव टू मेक वन मोर। ये हो गया स्ट्रेट, एकदम परफेक्ट। और एडजस्टमेंट आपको करना पड़ेगा अगर आपको लगे तो, गाइस अदरवाइज द बॉस एकदम ईजी है। तो ये दो भी रेडी हो गए। अब आपको पार्ट नंबर 5 लेना होगा। यहाँ पे लिखा है पार्ट नंबर 5 और पार्ट नंबर 8। ये लिखा है कि राइट पैनल पे 8 नंबर आपको फोल्ड करके आपको पुट इट थ्रू दिस। सो गाइस ये आपको यहाँ पे लेके आके रोकना है, ठीक इस तरह। सेम चीज़ यू हैव टू रिपीट विद द अदर साइड, बैक साइड 4, 8 नंबर शुड बी फेसिंग द बैक एंड आपको इसमें डालना है जस्ट लाइक दिस। अब आपको इसको चिपकाना है आपके बेस पे, तो बेस अभी यहाँ पे खड़ा करना पड़ेगा। गाइस मैं बेस लेके आता हूँ, ले आया हूँ द लेआउट ऑफ इट। सो इट इज़ गोना बी लाइक दिस। एज आई शोड यू कि यहाँ पे लिखा है राइट एंड लेफ्ट, तो 5 इज़ द राइट साइड, लेफ्ट इज़ द 4। सो आपको इसे टैप्स को खोलना है, बेसिकली स्प्रेड करना है एंड जस्ट पुट इट योर एंड स्टिक इट एंड दिस इज हाउ इट्स गोना लुक। आपको एग्जैक्टली गो टू इनलाइन दैट, इनलाइन करके आपको उसको चिपकाना है। तो नंबर्ड ऑलरेडी है, यू जस्ट गो टू टैप इट ऑन दैट नंबर एंड दैट्स इट। ओके, लुक स्टर्डी गाइस, 100% स्टर्डी, बट यू विल हैव टू एडजस्ट अ बिट ऑन द नंबर्स। दे टेंड टू गो आउट ऑफ द बॉक्स एंड यू जस्ट एडजस्ट एंड इट डज एडजस्ट एग्जैक्टली ऑन दैट एग्जैक्ट पोर्शन। दिस इज हाउ इट वुड लुक। This is one side, guys. Up left side would be gonna be done. Again, it's number 2, 3, 4, 5. You just follow that. That's it. आप देख सकते हैं मैं इसको टर्न कर रहा हूँ, थोड़ा हिल रहा है फॉर शॉर्ट, बट आई थिंक अगर आपने एक बार इसको लगा दिया इट्स नॉट गोना गो एनीवेयर। अब वो आपको मूर्ति के लिए बोल रहा है, सो नाउ फाइंड द मूर्तीज। अगेन इट इज लेफ्ट साइड एंड राइट साइड। अगेन इस पर फोल्ड ऑलरेडी है, सो यू जस्ट फोल्ड इट एंड इट्स प्रीटी मच डन। सो बोथ हैव बीन फोल्डेड गाइस, सेम टू सेम। जस्ट जो आप राइट साइड कर रहे हो सेम आपको टू लेफ्ट साइड करना है, सो देयर इज नो डिफरेंस।
in anything, it's the same. One step, basically one thing you have to do twice, that's about it. इसके बाद आपको बोल रहा है कि पार्ट थ्री लाने के लिए. सो दिस इज पार्ट नंबर थ्री. दिस इज हाउ इट लुक्स. सो यू हैव टू रिमूव दीज टैब्स, स्मॉल टैब्स आर देयर, जस्ट रिमूव देम. ये हो गया रेडी. अभी मैंने नेक्स्ट स्टेप देखा नहीं है, पर अज्यूमिंग इज गोना बी दिस. ये राइट साइड, ये लेफ्ट साइड. आई थिंक दिस गोज इनसाइड दिस. इट्स गोना गो ऑल ऑफ दीज होल्स. They give a 3D effect basically. I've understood the theme. I think aapko usko turn karna hai and you have to chipka it. That's it. Just tape it up and you're all ready to go. So guys, this is done. Have a look at this. Wow. It really looks nice. So I think you have to fold the back and stick it on the paper. Dekhte hai kaisa hai. तो इट्स दैट ओनली कि आपको उसको उल्टा करके आपको उसको मोड़ना है बैकवर्ड्स उसको चिपकाने के लिए. आई थिंक जो एंड रिजल्ट होगा वो माइंड ब्लोइंग होगा फॉर श्योर. इस पर आपको लाइट्स लगा देंगे एंड आई थिंक इट्स गोना लुक स्पेक्टेक्युलर. सो अब वी स्टिक इट ऑन द मैट. आपको इसको पीछे करना पड़ेगा एंड देयर इज ऑलरेडी अ डिज़ाइन मेड ऑन दिस. I'm talking to my camera. और आपको सिर्फ इसे चिपकाना है. आई थिंक हाँ ओके. तो ये स्टेप में आपको इसको मोड़ना पड़ेगा यहाँ पे, अदरवाइज वहाँ पे क्लैश करेगा. तो आप पहले कर लीजिए, वो नेक्स्ट स्टेप है. मैंने देखा नहीं पड़ गया. आई विल स्टिक टू दिस. तो आप एक बार इसको इनलाइन करके फिर ही पेस्ट करना गाइस. थोड़ा आपको एडजस्टमेंट करना पड़ेगा. इट्स गोना बी एग्जैक्टली ऑन द सेम मार्किंग. पीछे एक मार्किंग है, आपको उस मार्किंग में रहना है. उस मार्किंग के बिना वो नहीं चिपकेगा. सब कुछ आगे पीछे हिल जाएगा अगर आपने उसको एग्जैक्ट मार्किंग पे नहीं डाला. मैं आपके तरफ कर देता हूँ तो आपको एक आइडिया देगा हाउ इट लुक्स लाइक. ओके सो गाइस, दिस विल गो डाउन. आपको इसको चिपकाना पड़ेगा. So guys, at least comment and please tell me how does this look at the very moment. It's fun to do. It looks amazing. I want to see the end result for sure. Ekdam mast. I can't wait. Tab tak main isko pura ekdam finish karu yaar. It's great. Mast hai. Let's go to the next part. This is the next one. This is the pillar top. Both are number 10. So you just got to fold it and stick it. That's about it with 7 tape. These tabs, this is gonna stick like this and you're ready to go. So this is done. One, let's do the other one. इसमें छोटे छोटे टैब्स हैं जो आपको निकालने पड़ेंगे. जस्ट लाइक दिस. ऐसे आपको दोनों में करना है एंड ये ताकि उसमें टैप में बैठ जाएगा जो हम अभी करके देखते हैं. हमें सिर्फ इसमें टैप में डालना है इसे. सो आप देख सकते हो कि इट्स गोना बी लाइक दिस. आपको सिर्फ इसे नीचे करके, जैसे आप देख रहे हो कि सेलो टेप से चिपका है, दैट्स अबाउट इट. और सेम इस तरफ भी करना है. सो आई थिंक ये परफेक्ट रहेगा, दोनों साइड सेम. Let's complete this and let's see what's the next step. Mere hisab se to this looks amazing. Amazing. So the next step check karte ki kya hai. Ab wo part 7 use karne ko keh raha hai. Part number 7. The part 7 is already mentioned hai. So hame sab nikalna padega. And part number 7 looks like this. There we go. They all are same. Isme koi difference nahi hai. Ye isme hi insert karna hai.
पर ऐसा रहता नहीं है, इसके हिसाब से आपको चिपकाना पड़ेगा। बट मैं विदाउट स्टिकिंग देखता हूँ कि वो रहता है कि नहीं। आई थिंक अगर आप इसको मूव करने वाले नहीं हो तो आई डोंट थिंक सो यू नीड टू स्टिक इट, बट वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं इसको फिलहाल नहीं स्टिक करूँगा, मैं इसको ऐसे ही लगाऊँगा। दिस गोज थ्रू आउट, रिमेंबर ये ऊपर का जो है ये ऊपर जाता है और ये जो पॉइंटी चीज़ है वो नीचे आता है। इट्स प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड, इट्स नॉट रॉकेट साइंस। तो आई थिंक दिस इज गोइंग बी अ ब्रीज फॉर यू गाइस टू डू दिस। स्टिकिंग और नॉट स्टिकिंग इज योर विश। ठीक है, विदाउट स्टिकिंग दे लुक लाइक दिस। तो बैक साइड पे दो और स्लॉट्स है, ये स्लॉट इधर है राइट देयर। आपको सेम चीज़ वो तरफ भी करनी है। अब हमें बनाना है ये लोटस, टू ईच दिस टू। तो उसके हिसाब से सबसे पहले आपको टेप लेना पड़ेगा, यहाँ पे चिपकाना पड़ेगा विथ टू साइड्स जस्ट लाइक दैट। उसके बाद आप ये सेम चीज़ दोगे और इसको इनलाइन करके इसके ऊपर चिपकाओगे इस तरीके से। इसको रेप्लिकेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं उसका नेक्स्ट स्टेप क्या है। सेकंड भी रेप्लिकेट हो चुका है, दोनों को एक एक तरफ आपको मोड़ना पड़ेगा। मैंने एक ही तरफ किया था, सेकंड साइड को भी करना है। ये वो आपका कमल रेडी लोटस। बस संभाल के करना क्योंकि थोड़ा उनका कटआउट्स में थोड़ा ऑफ है, तो माइट टेयर द पेपर विथ। आई एम श्योर आप मैनेज कर सकते हो उतना। इज वर्किंग ऑन पार्ट नंबर 12 एंड वी हैव टू, सो अगेन दोनों रिपीट ही होगा। उसने ये लेके पूरा का पूरा फोल्ड किया है जस्ट लाइक दैट। आफ्टर नेक्स्ट स्टेप उसने वापस इसको खोला है और इसके जो छोटे टैब्स हैं उनको फोल्ड किया है जस्ट लाइक दैट। आपको सेम चीज़ करना है, बेसिकली सेम टू सेम। इट्स गोना बी लाइक दिस। आपने इसके नीचे को बेंड कर दिया, प्रीटी सिंपल। उन्होंने इसका टॉप को भी फोल्ड किया है जस्ट लाइक दिस। तो अब ये बाहर की तरफ आता है, यहाँ पे एक छोटा सा टैप और है, तो आप उसको बाहर करोगे जस्ट लाइक दैट। ये सेम चीज़ आप इस तरफ भी करोगे जस्ट लाइक दिस। उसके बाद इसको रोटेट किया गया जस्ट लाइक अ बॉक्स, और यहाँ पे एक टैब है, इसको आप बेंड कर देंगे और ये टैब को यहाँ पे चिपका के समथिंग लाइक दिस। विल कंप्लीट दिस स्टेप एंड देन वी गो फॉर द नेक्स्ट स्टेप। ये हुआ बॉक्स रेडी। मुझे इसको चिपकाना नहीं था इस पर, बट ठीक है, अगर मैंने कर लिया तो देखते हैं कि अगर आपने थोड़ा सा जोची किया है तो कैसे बाहर निकलते हैं उससे। तो मैंने इतना तो बना लिया बट तो अब वो देखना पड़ेगा कि उसने नेक्स्ट क्या किया। ओके, ये एक्चुअली था तो सेम ही, बस मैंने जो लास्ट स्टेप था उनका मैंने पहले कर दिया स्टिकिंग दिस पार्ट हियर। तो आई थिंक बोथ आर सेम। नाउ यू गो टू स्टार्ट स्टिकिंग दिस। तो अब आप किस पे चिपकाओगे? ओह यार, मैंने इतना तो चिपका दिया, अब वो कह रहा है कि इस पे भी चिपकाना है। बस यही है स्टेप, एक्चुअली आपको यही करना है। फिलहाल मैं इसी को रेप्लिकेट करता हूँ, सेम चीज़। सो द सेकेंड वन इज़ रेडी। देख सकते हो कि दोनों साइड रेडी हो चुके हैं। अब चाहिए कलश पैरामिड, वो ये रहा दोनों भी। अब इसे लगा के देखते हैं कि क्या करना है इसे। पार्ट नंबर 14 गाइस, तो दिस पार्ट नंबर 14 है। इसको करके देखते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ। ये इतना तो बन गया, बाकी आई थिंक अल स्मॉल टैप जो आपको उसको बैंड करना है। ओके, उसने डायरेक्टली बंद करके इसको चिपका दिया है। हम भी वही करते हैं, शॉर्टकट का नाम ही तो माचो कहते हैं, माचो। एकदम शॉर्टकट से बनाया हुआ, सेम चीज़ यहाँ पे भी रेप्लिकेट करेंगे। सेकेंड वन इज ऑल्सो रेडी। सो गाइस, नेक्स्ट पार्ट इज बैक टू द कमल का फूल एंड दिस। आपको क्या करना है, आपको टेप लेना है और इस तरीके से चिपकाना है इसके नीचे, बट शाइनी पार्ट पे नहीं, ये आपके पार्ट पे होगा ऑन द नॉन शाइनी पार्ट। आपको इसमें डालना है, इसके ग्रूव को इस तरीके से आपको इस ग्रूव में डालना है, और आपके जो लीव्स को आप थोड़ा ऊपर कर सकते हैं वापस इफेक्ट के लिए। ये देखिए गाइस, दिस इज एब्सोल्युटली गुड लुकिंग, टू गुड। ओके, नेक्स्ट पार्ट में ये जाता है इसके ऊपर, उसने यहाँ पे चिपकाया है। तो अभी आपको अगर चिपकाना है तो आप चिपका सकते हो, इसे भी चिपका के और सिर्फ इसके ऊपर रखना है। अगेन मैं नहीं चिपकाने वाला हूँ, मैं उसको ऐसे ही डिस्प्ले में डालूँगा।
आई थिंक यू डोंट कम टू नो, आप अपना एडजस्टमेंट कर लीजिए अपने हिसाब से. जस्ट द पार्ट नंबर नाइन गाइस, अब देखिए कि इसे कैसे फिट करना है. आपको इसे बेंड करना है इसी ग्रूव में, लाइक दिस. इस साइड को भी करना है, संभाल के करना, थोड़ा लंबा पार्ट है ये और ये सिंगल पीस ही है, तो आपको एक ही बात करना है. आई थिंक दिस इज हाउ द फाइनल लुक लुक्स एट द मोमेंट. आपको एक छोटा सा टायर निकाल के फोल्ड करना है, यहाँ पे जो येलो पार्ट है वो भी बेंड होगा. ये हुआ टैप स्टक, मुझे लग रहा है परफेक्ट दिख रहा है. सो दिस इज गोइंग टू बी द टॉप ऑफ इट. ये दो टैब्स है, एक यहाँ और एक यहाँ, ये बेसिकली इस होल से कनेक्ट होंगे राइट देयर. आपको इसको इसमें डालना है जस्ट लाइक दैट, और इधर भी डाल सकते हैं. दैट्स वेयर दिस इज हाउ इट लुक्स. इसके वीडियो के हिसाब से आपको यहाँ पे चिपकाना है. सो नाउ इट्स पार्ट नंबर 15. दैट्स दिस सेज इट्स द टॉप लेयर. जब आप फोल्ड करोगे तो यहाँ पे होगा एक सेकेंड फोल्ड फोल्डिंग द टॉप लेयर जस्ट लाइक दिस इनसाइड. एक बार वो हो गया, आपको इसका नीचे भी फोल्ड करना होगा इनसाइड की तरफ. आफ्टर दैट मेक इट स्ट्रेट फेसिंग यू, देन इट्स द सेम फंडा इज बेसिकली फोल्डिंग दिस आउटवर्ड्स द टू स्मॉल टैब्स. ओके, इसके बाद एक बेसिकली इस तरीके से रोल होता है जस्ट लाइक दिस. और सबसे पहला स्टिकिंग पॉइंट ये है, जहाँ पे एक टैब है जहाँ पे आपको फोल्ड करना होगा, वो आपका सबसे पहला स्टिकिंग पॉइंट है. सो ये बन गया बॉक्स रेडी समवॉट, इट लुक्स लाइक दिस. ये सब टॉप पोर्शन है. अब यहाँ पे आपको चिपकाना होगा इसको. अब फिलहाल ऊपर रख देते हैं विदाउट स्टिकिंग, फिर आपको मैं फाइनल प्रोडक्ट दिखाता हूँ. पार्ट 16 एंड 17. पार्ट 16 ये है पिरामिड्स. अब इसे ये निकालना पड़ेगा आपको, सब नो यूज़. इट्स गोना बी लाइक दिस. ये जो टैग्स है ये वाले आपको फोल्ड बैक करने हैं इनसाइड की तरफ. आफ्टर दिस ये ऐसा दिखेगा, और आपको ये भी फोल्ड करना है. तो ये आपका पिरामिड इज रेडी. सब तीन रेडी, दिस इज हाउ इट लुक्स. सो ये होगा एकदम टॉप. इस पोर्शन पे चिपकेगा ये, और ये आपको चिपकाना ही पड़ेगा, ये 100% नहीं टिकने वाला. ये होगा इस तरीके से, और ये जाएगा आपका टॉप. आपको तीन फ्लैग्स मिलेंगे, एक दोनों 18 ही नंबर है, तो आई डोंट थिंक सो आपको कन्फ्यूजन होगा. जस्ट फोल्ड इट एग्जैक्टली इनसाइड. उसके बाद आपको इस मंदिर पे जाके चिपकाना है लाइक दिस. सो वंस यू गेट दैट इन दैट बॉक्स जस्ट टैक इट इन जस्ट लाइक दैट. सेम चीज़ यहाँ पे, ये होगा आपका लास्ट पार्ट ऑफ टैकिंग इट इन योर. सो गाइस मंदिर तो रेडी है, एकदम फर्स्ट क्लास, एकदम फर्स्ट क्लास. देख सकते हो आप किस तरीके से ये दिख रहा है, इट इज़ रियली अमेजिंग. ये तो 3D इफेक्ट जैसा दिखता है ये बाजू. अब देखेंगे इसमें आप लाइट्स लगाएंगे तो इट्स गोना बी ब्रिलियंट लुकिंग. इट्स एंड द प्रिंट ऑल्सो इज वेरी गुड. एंड जो पार्ट्स मैंने नहीं चिपका है गाइस, वो है ये पार्ट और ये पार्ट मैंने नहीं चिपका है. ओनली दिस 3 आर स्टक, रेस्ट इज नॉट बीन स्टक. मैंने ये भी नहीं चिपका है, ये आप एडजस्ट कर सकते हो एज पर योर लाइकिंग. अगर आपको एकदम ही फ्लैट चाहिए तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा जो इस तरफ पे भी आता है और वो इस तरफ पे भी आता है. एकदम इन लाइन लगता है मुझे. और ये इसका बैकड्रॉप तो देख लीजिए, यहाँ से बैकड्रॉप कैसा ब्यूटीफुल लगता है. इस पर लाइट्स लगेंगे, आई एम श्योर आप फील कर सकते हो कि इट्स गोना लुक अमेजिंग. ये DIY जॉब अमेजिंग है.
ये दो चीज़ें, एक ये चूहा मामा और एक वो चूहा मामा, मुझे इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दिखा कि इसे कहाँ लगाते हैं, या मैंने कोई मिस किया हो तो आई एम नॉट श्योर। मेरे हिसाब से मैंने कोई मिस तो नहीं किया है। आप पेपर का थिकनेस देख सकते हो, इट्स ओके ओके थिक, थोड़ा सा डैमेजेस आ देर बट ठीक है। आई मीन इट्स परफेक्ट फॉर योर हाउस गणपति, इट लुक्स ब्यूटिफुल। इसको मैं आपको बैक भी दिखा देता हूँ। अगेन ये भी मैंने नहीं चिपकाया, आई एम ओके विथ इट। एक बात याद रखना, आप जब आप कुछ भी यहाँ पे बना रहे हो अपने हिसाब से, व्हेन यू डूइंग इट मेक श्योर द नंबर्स आर इनसाइड। ये देख रहे हैं कि आप नंबर्स सब अंदर रखे हैं मैंने। आप अगर इसे धार की तरफ रखोगे तो बहुत ही ज़्यादा अजीब दिखेगा। इस वक्त तो ये एकदम परफेक्ट, नो नंबर्स विजिबल इन द फ्रंट। अगर आपको मुझे कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हो कि कोई भी सवाल हो आपके माइंड में। गाइस मुझे तो ये लगता है फंटास्टिक है यार, फंटास्टिक पे जितना बोलूँ उतना कम है। अभी हर चीज़ परफेक्ट नहीं होती, तो ये भी परफेक्ट नहीं है। एज आई सेड क्वालिटी आपने देख लिया, इट इज़ पेपर मैन, इट्स DIY जॉब्स। अगर आपको DIY जॉब्स पसंद है तो यू वुड लव दिस। आपने ये नोटिस किया कि गणेश जी के प्रिंट आउट इसमें है कलर्ड, दे लुक सो गुड, दे लुक रियली वेरी गुड। एंड यहाँ पे एक बेल, इट इज सो गुड। यहाँ पे हैंगिंग जैसे दिया जैसा लगता है, कितना खूबसूरत है। और ये गणपति बापा मोरिया, यहाँ पे एक ब्यूटिफुल फ्लावर जैसा। एंड यहाँ पे आपका गणपति बापा हो गए विराजमान, एंड दैट्स गोइंग टू मेक इट लुक अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग। और यहाँ पे है आपके लोटस, जो मैं आपको पॉइंट आउट करना भूल गया। और ये छोटे से, इससे भी नहीं चिपकाया है बाय द वे गाइस, मैंने ऐसे ही रखा है। आई मीन इट्स ओके, पता नहीं चलेगा, यहाँ पे उड़ेगा भी नहीं। सो गाइस ये है आपका वीडियो गाइस। सो गाइस बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए, और वो भी आपके लिए। सो गाइस प्लीज़ थोड़ा प्यार दिखाइए। आप मुझे सुपर थैंक्स भी कर सकते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए। शेयर, लाइक और वो सब चीज़ कीजिए जो आपको खुशी मिलती है गाइस। एंड दिस इज़ दी फाइनल प्रोडक्ट। इस वक्त मैं आपसे अलविदा कहता हूँ, एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय, चाओ।